दोहजार बारा से पहले योटीसी ने एक करोड पासर्ट लाख रुपे की लागत से महराष्ट जीवन प्रदिकरन के विना चला शेस से एक अलग पानी की पाइपलाइन खरी दी योटीसी की शेतर में पानी की कमी के कारण उन्हें यह निर ने लेना पड़ा और दोहजार बारा से पहले उन्होंने पानी के कनेक्शन के लिए लाखो रुपे का फुकतान किया था और उपईयों के लिए अपना सेंतर स्थापित किया था योटीसी ने लगभख 5 किलोमीटर की छलापूरती लाइन स्थापित किती तोनोंने एक घंटे में पाया कि पाच लोगों ने अनाधिकृत करने शिन्द बनाये थे जगदिश पॉनिकर आशिश कार्तिक मंडल ने दुद्मान हाई स्कूल पर इसर से अनाधिकृत करने शिन्द लिया है जबकि दिलिब बूरकर विजयस्तोतांकी गौतम मदुकर मिश्राम ने घर के पीछे से अनाधिकृत करने शिन्द लिया है और आगे की विजांच जारी है लोगों की कनेक्शन को लेकर वहस होने पर पुलिस को मौके पर बलाया क्या या कहना गलत है कि स्थानिय लोग योटी सी मीटर से पानी बर रहे है और शित्र में स्थानिय लोगों के खिलाप सक कारवाय करने और पानी चोरी का मामला दर्स करने की मांग कर रहे है सानिये लोगों ने मजीप्रा के अधिकारियो और कर्मचारियों पर शुरू से ही अनाधिकृत पानी की कनेक्शन मुहिया कराने का भी आरोप लगाया है यदि इस लाइन से अवैद और अनाधिकृत कनेक्शन प्राप करना चाहते हैं तो आपको पानी की आपूरती लाइन को बंद करना होगा और यह माजीप्रा की नियंतरन कक्स है फिर भी क्यों अवैद पानी चोरी को रोका नहीं गया यह सवाल खड़ा हो रहा है लोगों ने लाखो लिटर यूटी सी पानी चुरा लिया है सालिय लोग इनके खिलाफ कारवाई की मांग कर रहे है इस मोके पर माजीप्रा के हेमन शुरुती प्रकाश पूरे कर उपसित थे सदरे कनेक्शन अपारम परिक अभ्यान प्रसुरी केंडरे इथे दो नजार बारा ला इथे यूटी सी चुरा बड़ी इथे काम बन लेला है आनि तया क्याम लाप पान्या करता है जिवन प्राधी करना शीन एक करार कुरून आमी शासना कुरून एक खोटी पासर्स लाख रुपे जवड़ पास निदी मंजिर कुरून आमी एक शेप्रेट कनेक्शन ही त्या आपने यूटी सी करता जेतले ला है आनि ते शेप्रेट कनेक्शन आमी मन्सली जवड़ पास तिन लाख रुपे त्यांचा जिवन प्राधी करना रा त्याजे बिल भर ले जाते आनि जवड़ प्राधी करना रा तिते मिटर लागला है त्या मिटर नुसा रीडिंग जवड़ आमी ते बिल दीले यूटी पर नतु काही चेक के ले अंतर काही लोकान नी आम चे परस्नल कनेक्शन ही त्या मोग तितला हाजू दर है तो त्या प्राधी करना चे आजा लाईन बीसेन न्यूस के लिए वाड़ी से स्वरब पाटिल के लिपूर